हे गाइस, वेलकम बैक टू अवर वीडियोस। गाइस, आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि फ्लैट वैगन कैसे बनाते हैं। तो ये जानने के लिए इस वीडियो को पूरा एंड तक देखें। और वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन दबाएं कि हमारी नए आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुँच सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं ये वीडियो। तो गाइज, आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं और इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ में शेयर करें। और गाइज, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन दबाएं कि हमारी नए आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। तो आपसे मैं मिलता हूँ इसकी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।